अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। जी तो फ्रेंड्स, आज हम जो रिव्यू करेंगे वो है गेमिंग गैजेट्स के हवाले से, जिनकी हम अनबॉक्सिंग करेंगे। जी तो व्यूवर्स, ये तो पहले से मैंने जो जी जो पहला प्रोडक्ट है जो मैंने परचेज़ किया है गेमिंग पर्पस के लिए, वो है एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव। इसका नाम ट्रांसेंड है और ये 2 TB है। और इसको भी मैंने इस्लामाबाद ब्लू एरिया से परचेज़ की है और इसको मैंने अनबॉक्स किया है, लेकिन इसकी जो बॉक्सिंग है वो कहीं इधर उधर हो गई है, तो वो आप माइंड ना करें। अच्छा, और दूसरा जो प्रोडक्ट है, ये भी मैंने इस सारे प्रोडक्ट को मैंने ब्लू एरिया इस्लामाबाद से परचेज़ किए। ये जो है ना लॉजिटेक का माउस है, G603। और इसकी जो DPI है वो 200 से लेकर 2 लाख तक है। और लाइटनिंग स्पीड वायरलेस माउस है और इसमें 2 सेल लगते हैं। और इसमें यहाँ पे 2 सेल लगते हैं, तो उसमें अब 2 सेल डाल के जो है ना यहाँ से फिर क्लोज़ करके यहाँ से ऑन करना होता है। इस पे भी हम गेमिंग एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करेंगे। और लास्ट में जो है वो है गेमिंग कीबोर्ड, मैकेनिकल कीबोर्ड रेपो कंपनी की तरफ से। और ये है रेपो कंपनी की तरफ से GK500, फुली मैकेनिकल, फुली RGB और लाइटिंग स्पीड, और बहुत ही मज़ेदार गेमिंग खेलते हुए आपको मज़ा ही आ जाएगा। और फुली RGB है, तो इस पे गेम भी खेलेंगे तो फिर आपके साथ शेयर भी करेंगे इंशाल्लाह। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो काइंडली शेयर करें और लाइक करें। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।